साथ ये हमारे पास टॉरेक्स टैबलेट, इसका यूज जब किसी को खांसी हो जाती है बहुत ज़्यादा या फिर कफ आता है खांसी के साथ, तो वहाँ पर इस टैबलेट का यूज किया जाता है। तो इसके अगर हम कंपोजिशन की बात करें तो इसमें पाया जाता है डेक्स्ट्रोमेथापेन और फेनेरामाइन और क्लोरोफेनेरामाइन इसमें कंपोजिशन पाया जाता है। और ये इसको आप खाना खाने के बाद एक एक टैबलेट ले सकते हैं पानी के साथ, और 5 रुपये की एक टैबलेट आपको मार्केट में आसानी से मिल जाती है। फ्रेंड्स, ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। थैंक यू।